कैमल, मिट्टू, ये देख सकते हैं व्यूअर। ये हमारा मिट्टू कैमल के साथ खेल रहा है और ये कैमल मिट्टू के साथ एंजॉय कर रहा है, इसको गिराना चाह रहा है। और ये देख सकते हैं, ये गिरा दिया है मिट्टू को और ये फिर खड़ा कर देंगे हम इसको। मिट्टू, ये हमारा मिट्टू बेटा, ये देख सकते हैं कितना प्यारा। और इसके पास हमने एप्पल रखा हुआ है और ये एप्पल खाने की कोशिश कर रहा है मगर खा नहीं पा रहा है, ये देख सकते हैं। ये बोलना भी सीख रहा है अभी हमारा और काफ़ी अल्फाज बोलता है माशाल्लाह से, टॉकिंग भी करता है। ये ब्यूटीफुल सा हमारा मिट्टू है, देखें ये पहाड़ी तोता है हमारा। ये हर में चीज़ें वगैरह फल बहुत शौक से खाता है माशाल्लाह से। अभी इसको टैंक से बाहर निकाला हमने, थोड़ा अपनी आउटिंग पे तफरी कर रहे हैं। ये देख सकते हैं, ये परेशान है कि पूरा एप्पल कैसे खाएं हम, अपसेट लगे हुए ये पूरा मिट्टू। ये ब्यूटीफुल से हमारे मिट्टू डिस्टर्ब है काफ़ी। ये हमारा मिट्टू आदमी से लेके भाग गया और ये आदमी बार बार नीचे फेंक रहा है। मिट्टू, मिट्टू बेटे, मिट्टू, मिट्टू। आपने हमारे मिट्टू को देखा एंटरटेनमेंट करते हुए, खेलते हुए, मस्ती करते हुए। और इंशाल्लाह अच्छी से अच्छी वीडियो हम दिखाते रहेंगे, आप तक पहुँचाते रहेंगे, आपके लाते रहेंगे। आप हमारे साथ जुड़े रहें, हम आपके साथ जुड़ेंगे। हमारी वीडियो को लाइक करना, सब्सक्राइब करना, शेयर करना मत भूलिएगा। इंशाल्लाह नेक्स्ट वीडियो में मुलाकात होगा। जब तक के लिए इजाज़त दें, अल्लाह हाफ़िज़। और ये हमारा मिट्टू रैक में देख सकते हैं।